अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अम्मद फ्रॉम बर्ड्स इन्फॉर्मेशन। सो आज की वीडियो जो होने वाली है वो म्यूटेशन के ऊपर होने वाली है। वीडियो नंबर 4 है, ये 3 पेयर मैं बता चुका हूँ पहले और बहुत अच्छा उसका रिज़ल्ट आया है मेरे पास, और ये चौथा पेयर है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था वो दोबारा अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ बात के तकरीबन 10 to 12 पेयर जो होंगे इंशाल्लाह वो मैं डिस्कस करूँगा यहाँ पे कि किस तरीके से आप लोग सस्ते पेयर आप लोग परचेज़ करें और उससे बहुत ज़्यादा अच्छे रेट वाले जो बर्ड्स आप प्रोड्यूस कर सकते हैं अपने घर के अंदर ही। तो बेसिकली आज का जो पेयर है वो पेयर नंबर 4 है। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त पेयर है ये, माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त पेयर है कि इससे आप बहुत ज़्यादा हाई रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं बर्ड्स से। आई विल सजेस्ट यू के जो लोग न्यू फैंसियर हैं उनको मैं सजेस्ट ज़रूर करूँगा ये पेयर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लो कॉस्ट के अंदर आपको पड़ेगा। प्राइसेस जो है इसकी वो बहुत ज़्यादा लो हैं, तो इस वजह से आप लोग ये कोई भी नॉर्मल बंदा परचेज़ कर सकता है, उससे बहुत अच्छा इससे बर्ड्स जो है वो प्रोड्यूस कर सकता है अपने घर के अंदर ही। तो बेसिकली आज की पेयरिंग की जो मैं बात कर रहा हूँ वो बात कर रहा हूँ ब्लू फिशरी टू ब्लू फिशरी। ब्लू फिशरी मगर सिंपल नहीं है, इसके अंदर मेल जो है वो ब्लू फिशरी का होगा मगर स्प्लिट ऑफलाइन का होगा वो। और मैं आपको ये बता दूं, मैंने बहुत से ग्रुप्स के अंदर, बहुत से फेसबुक पेज के अंदर मैंने लोगों को स्कैम करते हुए देखा है कि लोग कहते हैं कि फ़ीमेल है और स्प्लिट ऑफलाइन कह देते हैं उसे, मींस के मेल भी स्प्लिट ऑफलाइन है और फीमेल भी स्प्लिट ऑफलाइन है। तो मैं आप लोग को फर्स्ट वीडियो से कहता आ रहा हूँ कि आप लोग थोड़ा सा इसके अंदर आप डीपली इसको रीड करेंगे, इसकी बुक्स वगैरह या फिर इंटरनेट के ऊपर, तो आप लोग इस धोखे से, स्कैम से बच सकते हैं। तो मींस मेरा मकसद ये बताने का कि होता ये है कि ग्रुप्स में मैंने ऐड देखें कि फ़ीमेल भी स्प्लिट ऑफलाइन है और मेल भी स्प्लिट ऑफलाइन है। तो देखें ये सेक्स लिंक होता है, ऑफलाइन जो है वो बेसिकली है ही सेक्स लिंक म्यूटेशन है ये। इसके अंदर जो होता है ऑफलाइन का स्प्लिट जो भी होगा वो होगा मेल, ठीक है। फीमेल ऑफलाइन की स्प्लिट नहीं हो सकती, भले वो उसका पेरेंट्स के अंदर एक ऑफलाइन ज़रूर हो विजुअल, मगर जो फीमेल आएगी वो विजुअल आएगी मगर वो स्प्लिट ऑफलाइन नहीं हो सकती। मेल जो होंगे वो स्प्लिट ऑफलाइन होंगे इसके अंदर। तो देखें सबसे पहली बात जो मैं डिस्कस आपको मैंने कर दी है, तो ये आप लोग सही से अपने दिमाग में बिठा लें बात ये कि कोई अगर आपसे बोलेगा ये फ़ीमेल है स्प्लिट ऑफलाइन है तो आप वो नहीं लेना, बिल्कुल भी उसको आप नहीं लें, क्योंकि बेसिकली लोग फ्रॉड बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, स्कैम में बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ऑफलाइंस के अंदर, मतलब स्प्लिट के अंदर। स्प्लिट ऑफलाइन बता के फ़ीमेल बेच देते हैं लोग, और मेल तो बेसिकली होता ही है, और मेल के अंदर ही बहुत से लोग जो हैं फ्रॉड करते हैं कि बोलते हैं स्प्लिट ऑफलाइन है मगर वो बिल्कुल सादा होता है। तो पहले तो ये 3-4 चीज़ें हैं जो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ कि आप लोग समझ लें इस तरीके से, और ऐसे ब्रीडर से परचेज़ करें जो मतलब आप जान पहचान का हो, या फिर आप यूट्यूब पे देखें या फिर इंटरनेट पर आप सर्च करें। अच्छे ब्रीडर पाकिस्तान में इस टाइम पे कराची में बहुत सारे हैं, लाहौर में बहुत सारे हैं, और कोई मसला नहीं, आप लाहौर से मंगवाएं या कराची से मंगवाएं, आप कहीं से ही मंगवा सकते हैं, उसको बेसिकली मसला नहीं होता उसके अंदर। मगर आपको ऐसे बंदे से लेना है जो स्कैम ना करता हो, जिसकी रिपोर्टेशन जो होती है ना वो अच्छी हो, मतलब वो गेट टुगेदर भी कर रहा हो लोगों के साथ, अच्छे ब्रीडर्स के साथ उसका एक नाम हो, तो आप उससे ले लें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा कि आपको पता भी चल जाएगा कि क्या चीज़ है। तो बेसिकली बात पर आते हैं, अब चलें कि किस पेयर की मैं बात कर रहा हूँ। तो आज का पेयर जो है वो है ब्लू फिशरी स्प्लिट ऑफलाइन। सिंपल ब्लू फिशरी जो होती है फिशरी मास्किंग के अंदर ब्लू कलर की होती है। मैं ऊपर पिक्चर भी आ रही होगी आपके साथ शेयर में करता हूँ, मैं चार्ट भी बनाता हूँ उसका, आपको जैसे पता है बहुत सारे पेयर का मेरे पास चार्ट बना हुआ है और बहुत से बनने वाले हैं चार्ट, तो ऊपर चार्ट चल रहा होगा इसका। ब्लू फिशरी सिंपल स्प्लिट ऑफलाइन होगी वो, और इसकी जो फीमेल लगेगी वो ब्लू फिशरी लगेगी सिंपल, क्योंकि इसमें ऑफलाइन की स्प्लिट फीमेल नहीं होती। मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ एक बात, फीमेल जो है सादी है ब्लू फिशरी नॉर्मल कहीं से भी ले सकते हैं आप, उसका मसला नहीं है। मगर जो आपको मेल लेना है स्प्लिट ऑफलाइन मेल जो लेना है ब्लू फिशरी के अंदर, वो आपको किसी अच्छे ब्रीडर से लेना है और कंफर्म लेना है कि कोई फ्रॉड ना कर सके। तो फिर आप अगर ये स्प्लिट ऑफलाइन नहीं होगा तो जो इसके बच्चे आएंगे ना, मतलब जो प्रोड्यूस करेगा बेबीज़, तो उसमें बड़ा मसला हो जाएगा आपके पास, आपके जो पैसे होंगे वो सारे वेस्ट हो जाएंगे। तो ये चीज़ आप पहले ही समझ लें। तो मैं बात करता हूँ ब्लू फिशरी स्प्लिट ऑफलाइन की कॉस्ट की ना, कि वो कितने तक का आपको मिल जाएगा इजीली। तो बेसिकली इस टाइम पे जो ब्लू फिशरी चल रहा है स्प्लिट ऑफलाइन अच्छे ब्रीडर के रेट वो 25 to 30,000 चल रहे हैं, उसके 25,000 से 30,000 रुपये उसके प्राइस चल रहे हैं। वो डिपेंड करता है क्वालिटी के ऊपर। ऑफलाइन का स्प्लिट तो बेशक होगा मगर उसकी जब मास्किंग हो फिशरी होगी तो वो अच्छे रेट में होगा, उसका कलर वलर अच्छा शार्प होगा, फैदर अच्छे होंगे, तो वो 30,000 तक का आपको मिल जाएगा कंफर्म स्प्लिट ऑफलाइन जो होगा। और अगर थोड़ा सा मतलब कलर में डिफरेंस है या फिर थोड़ी सी मार्किंग उसकी आउट है तो वो आपको तकरीबन मिल जाएगा 25,000 का। मगर मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि आप अच्छे से अच्छी क्वालिटी का लें स्प्लिट ऑफलाइन।
आप ने ये पड़ेगा आपको तकरीबन 25 से 30 के दरमियान। ये मैं ऐसे प्राइस बता रहा हूँ, और जो लोअर क्वालिटी होता है वो आपको 20 का ही मिल जाएगा, मगर 25 से 30 में ऐसा बता रहा हूँ, ये अच्छी ही क्वालिटी मिलेगी। बस डिपेंड करेगा प्राइस ऊपर नीचे यूँ होगी कि आप ऐसे लाहौर से मंगवा रहे हैं तो थोड़ा सा आपको सस्ता पड़ सकता है, क्योंकि लाहौर में ब्रीडर ज़्यादा है कराची के बनिस्बत। अगर आप कराची से परचेज़ कर रहे हैं लोकली तो यहाँ पे आपको तकरीबन ये 30 तक का मिल जाएगा। इससे ऊपर आपको नहीं मिलेगा, इसके अंदर ही अंदर मिलेगा, क्योंकि ये एक एक्सपीरियंस है मेरा, इतना ही रेट चलने। इससे ज़्यादा अगर कोई दे रहा है आपको तो मेरा नहीं ख्याल कि आप उससे लें। और इसके साथ जो फीमेल लगेगी वो बिल्कुल सिंपल ब्लू फिशरी है, उसका कोई मसला नहीं है, बस डीएनए के साथ होनी चाहिए फिशरी। आप कहीं से भी ले लें, जहाँ से दिल चाहे ले लें, सादी फिशरी। अगर आप सादी फिशरी लेंगे, बिल्कुल सादी फिशरी, तो ये तकरीबन आपको कॉस्ट करेगी 7000 की। 7 से 10,000 तक की होती है मास्किंग, मतलब जिसकी अच्छी मास्किंग होती है चेहरे पे, मतलब फिशरी मास्किंग में जो होती है, मतलब डर्टी फेस नहीं होता, वो आपको 7000 से 10,000 के दरमियान मिल जाएगी। मगर 7000 में भी आपको बहुत अच्छी क्वालिटी की फिशरी मिल जाएगी ईज़िली। तो हम दोनों की अगर कंबाइन करेंगे पैसे, इनको मर्ज करेंगे, तो तकरीबन 37,000 बन रहे हैं। तो आपको ये पेयर जो है, ये पूरा पेयर आपको 30 तक का ही मिल सकता है। अगर आप 25,000 का वो लगाते हैं 32 का ही मिल सकता है। तो हम एक एस्टिमेट लगा लेते हैं कि 37, जो हमने तो लमसम पूरे लगाएं, ज़्यादा ही पैसे लगाएं दोनों के, कि थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आप लोग को नहीं हो लेने में। तो 37,000 का आप लोग तकरीबन ये पेयर पड़ जाएगा, और 30,000 का ही पड़ सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है। मगर हम 37 ही लगाएंगे, क्योंकि मैं ज़्यादा ही लगाता हूँ कि किसी को मसला ना हो, कहीं कोई ये ना बोले हमें आके कि यार आपने पैसे ये बताए थे और अभी इतना का मिल नहीं रहा। तो मगर 37 में आपको ये बता दूँ, बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ मिलेंगी दोनों ही, क्योंकि ये रेट बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, मतलब पैसों के हिसाब से बहुत अच्छी क्वालिटी की आपको मिलनी चाहिए चीज़ें। अब हम इसकी बात करते हैं, इसके अंदर बच्चे कौन कौन से आएंगे। अब बच्चे हम बात कर लें तो इसके अंदर देखें, ऑफलाइन में आते हैं जो जैसे मैंने पिछला पेयर आपको बताया था ग्रीन ऑफलाइन का, तो ग्रीन के अंदर जो आएंगे वो तो आप देख लें कि फ़ीमेल जो भी आएंगी ना उसके अंदर वो सारी विजुअल आएंगी, और जो मेल आएंगे वो सारे स्प्लिट ऑफलाइन आएंगे, मगर होंगे सादे, मतलब जो ग्रीन फिशर में होता है ये ग्रीन ऑफलाइन ग्रीन फिशर के अंदर। मगर ये जो है ये रिसेसिव बर्ड्स म्यूटेशन है, तो इसके अंदर ऐसा नहीं है। इसके अंदर जो फीमेल आएंगी देखें, वो तो आएंगी ऑफलाइन भी आएंगी, उसके अंदर जो विजुअल होंगी वो आप समझ लें बगैर डीएनए के भी आप समझ लें वो फीमेल है, क्योंकि कंफर्म फीमेल ही आएंगी, बगैर डीएनए के भी आएंगी तो फीमेल ही आएंगी वो, मगर वो ब्लू ऑफलाइन होंगी, ठीक है। और दूसरे जो 2 बर्ड्स और आएंगे इसके अंदर, एक आएगी ब्लू फिशरी, वो बिल्कुल सादी आएगी, वो हो सकता है मेल भी हो या हो सकता है फीमेल भी हो, ठीक है। और थर्ड जो आएगी इसके अंदर वो आएंगे मेल, वो भी आपको डीएनए के बाद पता चलेगा और टेस्ट ब्रीड के बाद पता चलेगा। इसके अंदर बेसिकली सबसे ज़्यादा फोकस जो है ना वो है ब्लू ऑफलाइन प्रोड्यूस करने के लिए। तो ब्लू ऑफलाइन का आप लोगों को पता है रेट बहुत ज़्यादा ऊपर है इस टाइम पे, बहुत ज़्यादा हाईली रेट है ब्लू ऑफलाइन के इस टाइम पे, बहुत अच्छा चल रहा है ब्लू ऑफलाइन। और आप लोग बेसिकली पीछे से अच्छी मतलब इसके जो पेरेंट्स होंगे अच्छी उसके होंगे, मार्किंग वगैरह के अच्छी मास्किंग में होंगे और अच्छे ब्रीडर के होंगे, तो इंशाल्लाह बच्चे जो होंगे वो भी बहुत खूबसूरत आएंगे, इसके बिल्कुल वाइट हेड के अंदर आएंगे। अगर ऑफलाइन अच्छे ऑफलाइन मतलब स्प्लिट जो होगा मेल वो अच्छा ऑफलाइन का हुआ तो। अब इसमें हम बात कर लेते हैं कि 3 बच्चे आएंगे, मैं दोबारा आपको बता दूं। एक आएगा फिशरी, ब्लू फिशरी, कोई और कलर नहीं आएगा, सब ब्लू आएंगे। ब्लू फिशरी आएगी इसके अंदर, वो मेल हो या फीमेल हो वो सादे होंगे, ठीक है। एक इसमें आएंगे मेल आएंगे, ब्लू फिशरी होंगे मगर वो स्प्लिट ऑफलाइन होंगे, मगर वो टेस्ट ब्रीड के बाद आपको पता चलेगा क्रॉस करवाने के बाद के आया कि इसके बच्चे कौन से आए हैं, ठीक है। और तीसरा जो आएगा इसके अंदर वो ब्लू ऑफलाइन आएंगे जो हमें प्रोड्यूस करवाने थे। वो ब्लू ऑफलाइन जितने भी आएंगे इसके अंदर वो वेरी करते हैं, कलच बाई कलच वेरी करते हैं कि कभी 3 भी आ सकते हैं आपके पास। बहुत से लोगों मैंने ऐसा देखा है, मेरे फ्रेंड्स से कुछ उनके पास 2 ब्लू ऑफलाइन आए ऐसे पेयर के अंदर से एक साथ, और किसी के पास ऐसा होता है कि सारी ब्लू फिशरी आती है। वो लक की बात है, मतलब 1-2 कलच आप लेंगे तो इंशाल्लाह 1-2 कलच के अंदर आएंगे ज़रूर, ये बात नहीं कि नहीं आएंगे, क्योंकि एक जिन्स उसके अंदर ऑफलाइन की चल रही है। वो हो सकता है पहले कलच में ना आए तो दूसरे कलच में आए, दूसरे में ना आए तो तीसरे में आए, मगर आएंगे ज़रूर। और ये भी हो सकता है आप चारों को चारों आपके पास ऑफलाइन आ जाएँ, 3 ऑफलाइन आ जाएँ, 1 ब्लू फिशरी आ जाए, जैसे हम 4 का रेशो रखते हैं बच्चों का। तो ये 3 म्यूटेशन आपके पास आएंगी बेसिकली। अब हम इसकी प्राइस के बारे में बात कर लूँ अगर बच्चों के, तो देखें ब्लू फिशरी जो आपका शादी आएंगे टेस्ट ब्रीड के बाद भी आप बेचेंगे या फिर आप नॉर्मली इसको नॉर्मल प्राइस में आप बेचें, ऑफलाइन स्प्लिट कह के ना बेचें, तो तकरीबन 7,000 की आपकी सेल हो जाएगी। और जो ब्लू ऑफलाइन है इस टाइम पे बच्चा ब्लू ऑफलाइन का अच्छी मास्किंग मतलब जो बिल्कुल फेस उसका क्लियर साफ़ हो, अच्छी क्वालिटी का बच्चा इस टाइम पे 70,000 रुपये का चल रहा है तकरीबन। फीमेल की बात कर रहा हूँ मैं, मतलब आपके पास तो आएंगी फीमेल इसके अंदर, तो फीमेल की बात कर रहा हूँ। मेल जो है ब्लू ऑफलाइन का तकरीबन
85 to 90,000 का चल रहा है इस टाइम पे। मगर जो फीमेल है इसके अंदर आपके आनी ही फीमेल है, वो कंफर्म बाद में आपको बताऊँ, डीएनए ना भी कराएं, जो भी ऑफलाइन आएंगे वो फीमेल ही आएंगे आपके पास। तो तकरीबन एक फ़ीमेल इस टाइम पे फट होगी, मतलब चिक्स की एक फ़ीमेल डीएनए के साथ। इसकी ज़रूरत नहीं है आपको, मगर लोग कुछ होते हैं कि नहीं डीएनए आप करा के दें, तो आप भले करा दें, मगर आप जैसे पेयर किसी को दिखाएंगे कि फला पेयर लगाया हुआ, तो वो ज़रूरी वो आपसे मांगेगा ही नहीं कि मुझे इसका डीएनए चाहिए, क्योंकि अगर वो पढ़ा लिखा बंदा होगा, इस चीज़ का उसको नॉलेज होगी, तो उसको पता होगा सेक्स म्यूटेशन है इसके अंदर, फीमेल्स जो आएंगी वो ब्लू अपलाइन ही आएंगे, ज़ाहिर सी बात है। तो ये तकरीबन आपको 70,000 का एक पीस आप आराम से इजीली कहीं पे भी सेल कर सकते हैं। और ब्लू अपलाइन की इस टाइम पे बहुत ज़्यादा हाइप है, और बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ कि आगे इन फ्यूचर बहुत चलने वाला है ब्लू अपलाइन, क्योंकि इसकी एक वजह ये है कि ये ब्यूटी बर्ड्स है। अगर मैं बात करूँ इसकी, तो ये ब्यूटीफुल बर्ड्स है। इसका अगर भले इसका रेट कितना भी गिर जाए, मगर ये ब्यूटी की वजह से ये एक मतलब पूरी दुनिया में सेल हो रहा है इस टाइम पर ये। और अभी देखा जाए तो ब्लू अपलाइन बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट होते हैं फिलिपाइन से, बहुत ज़्यादा ब्लू अपलाइन इंपोर्ट होते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत अच्छी ब्रीड आ रही है। इंशाल्लाह अपकमिंग सीज़न जो है इंशाल्लाह हर किसी के पास ही होगा इंशाल्लाह लगा हुआ, क्योंकि बहुत लोग वर्किंग कर रहे हैं इसके ऊपर। काफ़ी लोगों ने अच्छा जो है ना अपना इन्वेस्ट करा हुआ है इस चीज़ के ऊपर। तो बात अब करते हैं कि प्राइस की। तो मैंने आपको बताया 7,000 की आप सिंपल बेच सकते हैं, और ब्लू अपलाइन जो आपका आएगा वो 70,000 रुपये का एक पीस आपका बिकेगा। अगर तो आपका फर्स्ट ब्रीड में एक पीस ब्लू अपलाइन आ गया, आएगा इंशाल्लाह, ज़रूरी है, आप नियत साफ रखें, अपनी ईमानदारी से काम करेंगे तो ज़रूर आएगा। एक भी आपका अगर ऑफलाइन आ गया तो आपके समझ लें पेयर के पैसे, उसके अगले कलश के पैसे, उसके दाने पानी सब के पैसे आपके निकल जाएंगे सिर्फ एक बर्ड से। अगर तो 2 आ जाएँ तो वो तो बात अलग ही है, मगर अभी हम बात करेंगे सिर्फ एक ब्लू अपलाइन की, और बाकी 3 बच्चों की हम बात करेंगे जो कि होंगे शादी फिशरी। तो तकरीबन जो 3 बच्चे आपका शादी फिशरी आते हैं, तो तकरीबन 7,000 के हिसाब से 21,000 रुपये इसके हो गए 3 फिशरी के। और इसमें हो सकता है कि आप टेस्ट ब्रीड करा के बेचें, जैसे कोई स्प्लिट ऑफलाइन का है तो अपनी वर्किंग के लिए आप रख सकते हैं। अगर तो आपको नहीं रखना अपने पास, तो अगर आपने टेस्ट कर ही लिया है कि स्प्लिट ऑफलाइन है वो, तो आप पॉसिबल स्प्लिट ऑफलाइन में होते ही हैं, क्योंकि 1-2 तो आएंगे ही, मगर वो टेस्ट ब्रीड के बाद ही पता चलेगा आपको। अगर तो स्प्लिट ऑफलाइन है तो वो समझ लें आपको 30-35,000 का मतलब वो एक जो बच्चा होगा बाद में बिक जाएगा, बड़ा होने के बाद तकरीबन 30-35 का आराम से इजीली बिक जाएगा। मगर वो कंफर्म होना चाहिए कि आपने अपने बाद ब्रीड कराई हो, या फिर आपने किसी ऐसे दोस्त को दिया हो अपने कि उनसे पैसा ना लें, आप भले उनको दे दें टेस्ट ब्रीड के लिए, और टेस्ट ब्रीड करके आप देख लें क्या सिस्टम है। अगर वो खुद रखना चाहें तो ठीक है। वैसे ऐसे जो बर्ड्स जो निकलते हैं ना, ये लोग बेचते नहीं है बेसिकली, ये लोग अपने पास ही वर्किंग कराते हैं, और इससे ही चिक्स लेके देखते हैं कि कौन सा स्प्लिट ऑफलाइन है। अगर तो स्प्लिट ऑफलाइन कोई सा निकलता है तो वो रख लेते हैं मेल, और बाकी जो नॉर्मल होते हैं वो बाद में बड़े करने के बाद सेल कर देते हैं, मगर टेस्ट ब्रीड कराने के बाद लोग सेल करते हैं। तो यहाँ बात कर लेते हैं हम 3 बर्ड जो आपके निकले वो ब्लू फिशरी निकले, जो कि सादे होंगे, तो वो आपके 21,000 रुपये के हो गए। और आपका एक अगर ऑफलाइन निकल गया ब्लू तो वो 70,000 रुपये का पीस है। तो तकरीबन ये मैं दोनों का मर्ज करूं पैसे तो 91,000 समथिंग बन रहे हैं पैसे ये। तो 91,000 समझ लें आप एक कलच के अंदर कमा रहे हैं। और बहुत से लोगों ने ग्रुप में मैसेज करा था कि कलच क्या होता है और सीज़न क्या होता है, तो देखें मैं इसके में डिस्कस कर लेता हूँ थोड़ा इसी वीडियो में। कलच देखें, वेरी कलच होता है 1 बाय 1, मतलब एक सीज़न जैसे अगस्त से स्टार्ट कर रहे हैं हम, सितंबर अगस्त से अपना सीज़न, तो 4 ब्रीड जो लेंगे तो मतलब हम बोलेंगे 4 कलच हमने लिए हैं, ठीक है। और जो हम बताएंगे कि टोटल कितने लिए तो उस चीज़ को हम सीज़न बोलेंगे कि भाई हमने 4 ब्रीड के अंदर इतने बच्चे लिए हैं, तो हमारे पूरे सीज़न में जैसे 20 बच्चे हैं तो हम इसको सीज़न कहेंगे। और 1 बाय 1 हम बताएंगे, कलच बताएंगे, एक कलच में 5 आया 4 आया, तो वो हम कलच बाय कलच बात करेंगे, ठीक है। इसको भी आपको क्लियर हो जाएगा। और वीडियो पूरी देखा करें, देखें आखिरी तक के देखेंगे तो आपको इसका मालूम पड़ेगा बर्ड्स का कि किस तरीके से ब्रीड करा सकते हैं हम लोग, और इससे क्या बेनिफिट क्या होगा हम लोग को। कुछ लोग होंगे वो शुरू से देखते हैं, मैं यूट्यूब पे एल्गोरिथम में चेक कर रहा होता हूँ, कुछ लोग आते हैं थोड़ा सा देखा और जैसे ही प्राइस पता चलेगा फला इतने बच्चे दे रहा है, इतने पैसा मन कर सकते हैं, तो वो वहाँ से फिर स्किप करके चले आते हैं। तो आगे जो होती हैं वो इन्फॉर्मेटिव बातें और भी होती हैं जो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। कहीं आप शुरू की बातें सुने, कुछ लोगों तो थंबनेल देख के चले आते हैं अभी कि 5 लाख रुपये में कमा सकता हूँ इस जोड़े से, और जाके चलेगा जोड़ा लेने वो। तो इस तरीके से तो आपका मैं बताता हूँ लॉस होगा आपका, सीधी सीधी बात है। क्योंकि वीडियो के अंदर मैं पूरी जो डिस्कशन करता हूँ, पूरी अपनी बात जो करता हूँ, फिर आपको समझ में आएगा कि क्या चीज़ कैसे लेनी है और कौन सी किसका स्प्लिट होना चाहिए। तो अब ये मैंने आपको बता दिया है, पेयर का पैसे बता दिए मैंने आपको 37,000, और मैंने पर कलश का भी आपको बता दिया 91,000 तकरीबन। अगर आपका 2 अपलाइन निकल जाते तो तकरीबन 1.5 लाख तक की कहानी चले जाती है, और अगर 3 निकल जाते हैं तो फिर आप बात ही समझ लें 2 लाख रुपये पर कलश भी आप कमा सकते हैं। कोई ऐसी बात नहीं है, मगर ये सिर्फ नसीब का खेले, देंगे मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह देने वाला ऊपर वाला है, जो हकीकत बात है। आप लगाएंगे पेयर ऐसा तो आपके बच्चे आने होंगे, नसीब में होंगे तो वो ज़रूर आएंगे। 3 भी होंगे तो 3 के 3 आएंगे, वो आपको दे के जाएंगे पैसे।
ऐसी बात नहीं है कि नहीं आएंगे। बहुत से लोग मायूस हो जाते हैं, पहला कलच देखा नहीं आया, दूसरा कलच देखा नहीं आया, मगर तीसरे कलच में अच्छा आ जाता है, उससे पहले वो बेच देते हैं जोड़ा के नहीं यार 2 कलच में मैंने देख लिया नहीं आया, हो सकता है ऑफलाइन का स्प्लिट ही ना हुई। तो आप लोग उस जोड़े को रखें, ऐसे बंदे से लें जो कंफर्म आपको बता के दे, और अपने पास भी उसको रखें, 1-3-4 ब्रीड 2-3 सीज़न आप उसको कराएं। तो लोगों का वैसा अक्सरियत में तो आ ही जाता है, क्योंकि जिन्स वेरी कर रहा होता है उसके अंदर। बाकी किसी का नहीं भी आता तो उसका थोड़ा सा वेट कराए अपने पास, ताकि 1-1.5 कलच 2 कलच 3 कलच बाद इंशाल्लाह फिर वो ऑफलाइन बच्चा ज़रूर देगा। तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि 37,000 का आपने पेयर लिया था और तकरीबन 91,000 आपने एक कलच में अर्न करें। और मैं नहीं समझता ऐसा बिज़नेस कोई और सा होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है हर कोई बिज़नेस करता है और हर कोई जानता है कितनी मेहनत से पैसा कमाया जाता है। इसमें भी बहुत मेहनत है, इसमें रिसर्च वाली बहुत मेहनत है। आप जितना रिसर्च करेंगे, जितना आप पढ़ेंगे, जितना आप रीड करेंगे, बुक्स वगैरह बहुत ज़्यादा हैं। आप अली बाबा पे चले हैं आप, और भी बहुत सारी वेबसाइट पे इनकी बुक्स पूरी बुक्स रखी हुई हैं, फिलिपाइंस की हैं, अमेरिकन लोगों की हैं, बहुत सारी बहुत अच्छी बुक्स हैं, मैं खुद भी रीड करता हूँ। तो आप लोग वो रीड कर सकते हैं, आप लोग उससे बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगी, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, और आगे आप लोग इस चीज़ पे वर्क कर सकेंगे। और दूसरी बात, बहुत से लोग कह रहे थे कि ये बर्ड्स का जो बिज़नेस है ये अभी बहुत हाइप पे चल रहा है, मतलब बहुत लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इसका रेट बढ़ रहे हैं, तो बाद में ऐसा नहीं रहेगा, बाद में क्या होगा, बाद में क्या नहीं होगा। तो देखें, बेसिकली बात ये है, इस टाइम पे जो है ना, जहाँ तक कि मेरी रिसर्च है, जितना मुझे पता है कि इस फील्ड में इस टाइम पे इस वजह से बहुत ज़्यादा रेट है। एक तो इसके एक हाइप बनी हुई, देखें जैसे बाहर से इंपोर्ट हो रहा था बर्ड्स पहले, तो फिर उसके बच्चे आए और फिर अच्छे रेट में अब हम भी बेच रहे हैं यहाँ पे। अभी लोगों के पास नहीं है यहाँ पे, तो आप बेचना शुरू करा, तो जाहिर सी बात है उस चीज़ की क्वालिटी और रेट उसका हाई होगा। जैसे आपको पता है कि जो चीज़ शॉर्ट होती है उसकी प्राइस हाई हो जाती है। तो इस टाइम पे ऑफलाइन और बहुत से बर्ड शॉर्ट हैं यहाँ पे, वैसे नहीं है जैसे नॉर्मल लव बर्ड होते हैं, तो इस वजह से रेट बहुत हाई है। और दूसरी बात यह है कि जहाँ तक कि मुझे पता है कि इस टाइम पे इधर बहुत सारे बड़े बिजनेसमैन हैं, जो कि पेट्रोल पंप के मालिक हैं, जो कि बिल्डर्स हैं, वो भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर चुके हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो मैं पर्सनली उनको जानता भी हूँ कि उन्होंने अपने बड़े बड़े पेट्रोल पंप के मालिक हैं, और वो उन्होंने 1-1 करोड़ रुपया इसके अंदर तकरीबन लगाया हुआ है बर्ड्स के अंदर। बिल्कुल न्यू है मगर पैसा है, उन्होंने लगा दिया। इस तरीके से बहुत सारे बिज़नेस वाले हैं, जो कि बहुत सारे अच्छे बिज़नेस वाले हैं, वो भी ये चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो इस वजह से इसके रेट जो है ना वो हाई ही जाए जा रहे हैं। मगर ये बात आप छोड़ने के लोग बोलते हैं कि इसका रेट गिर जाएगा, तो ऐसी बात है नहीं। देखें, अभी भी आप दूसरे ब्रीडर्स की बात सुने, आप यूट्यूब पे बहुत सारे ब्रीडर्स हैं, सब यही कहते हैं कि अभी भी पाकिस्तान में वो चीज़ प्रोड्यूस हो ही नहीं रही, मतलब इतनी क्वांटिटी के हम लोग पाकिस्तान का ही जो अपना समझ लें कि डिलीवरी सिस्टम जो है, मतलब हम जो बेच रहे हैं वो पूरा नहीं हो पा रहा। जितना भी है हम लोग के पास, अभी हम लोग पाकिस्तान में ही डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, लोगों को बेच रहे हैं। तो हमें इसके अलावा भी बहुत चीज़ें चाहिए। मतलब अभी भी आप देखें ना, किसी के पास अगर ऑर्डर बुक आप करवाएंगे बर्ड्स का, बेबीज़ का, तो बेसिकली वो आपसे कलच से पहले ही बुकिंग करवाएगा। क्यों हो रहा है सब? इस वजह से हो रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा शॉर्ट है। अब जैसे लव बर्ड की तो बुकिंग ऐसे नहीं होती ना, लव बर्ड की यूँ नहीं होती, उसकी क्वांटिटी इतनी है कि आपको जब चाहे आपको मिल जाएंगे, अवेलेबल हो जाएंगे वो। मगर इन म्यूटेशन के अंदर ऐसा है कि लोग 1-1 हफ्ते पहले, 1-1 महीने पहले, 3-3, 4-4 महीने पहले से प्री बुकिंग करवा देते हैं, एडवांस दे देते हैं। भाई फलां बच्चा जो होगा वो मेरा ही होगा, आप ये एडवांस लगें, और जो फिर जब वो बड़ा होगा, तैयार होगा, जब सेल्फ फीड पे अपना आ जाएगा, तो बंदा उसको आपको दे देगा वो। तो ये थोड़ा इसका सिस्टम है। बाकी जाते जाते मैं यही बात करूँगा दोबारा कि इसको ज़्यादा पढ़ें, पढ़ने के बाद ही इस फील्ड में आइएगा। अदरवाइज़ अगर नहीं पढ़ सकते, नॉलेज नहीं है, तो आप लोग वीडियोस देख लें हम लोग की। अगर वीडियोस का भी इतना शौक़ नहीं है तो फिर इस फील्ड में ना आए तो बेहतर है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं ये सजेस्ट करूँगा हर बंदा आ जाए और लॉस करवा ले अपना। यहाँ वही बंदा है जो शौकीन हो, मेहनत करना जानता हो, और सब्र, मतलब उसको आता होगा सब्र करना है, तो फिर उसको ज़ाहिर सी बात है सब्र का फल मिलेगा उसको। ये चीज़ें पेशेंस रखता हो थोड़ा सा, तो ये चीज़ें वो समझ सकता है कि इस चीज़ में वो फिर कामयाब हो सकता है। अदरवाइज़ अगर कोई बंदा है जल्दबाजी में, मतलब चाह रहा है कि मैं आज इन्वेस्ट करूँ, कल मुझे उसका रिज़ल्ट मिल जाए, तो ऐसा बंदा अगर तो कोई देख रहा है वीडियो, तो भाई सॉरी कि आप लोग के लिए इस फील्ड के अंदर जगह नहीं है। क्योंकि अगर आप आएंगे तो अपना लॉस करेंगे बेसिकली, और कुछ नहीं होगा, और लॉस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, अपना पैसा बर्बाद करेंगे। तो बस आज की वीडियो ब्लू अपलाइन पे थी। ये एक पेयर है, इसका इंशाल्लाह ब्लू अपलाइन और किस तरीके से हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं ज़्यादा क्वांटिटी में, वो भी इंशाल्लाह मैं पेयर अपकमिंग बताऊंगा वीडियोस के अंदर। तो आज की वीडियो यही थी इंशाल्लाह। बाकी इसको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अगर जिसको जो बंदा देख रहा है शौक़ रखता है इसका, वो सब्सक्राइब करे। अदरवाइज़ शौक़ नहीं है तो स्किप कर सकते हैं आप लोग, सब्सक्राइब ना करें भले, क्योंकि ये चैनल बेसिकली है इन्फॉर्मेशन के लिए ना, यहाँ इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी। अगर कोई बंदा आना चाहता है इस चैनल के ऊपर तो मोस्ट वेलकम।
तो बाकी आप लोग शेयर ज़रूर कीजिए करा करें अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अगर कोई शौक़ रखता है इसका या इस शौक़ में आना चाह रहा है। ये भी एक सदका जारी है एक तरीके से, क्योंकि जो मुझे नॉलेज है मैं यूट्यूब के ज़रिए आप तक के पहुंचा रहा हूँ। अगर आप मेरी वीडियोस देख के नॉलेज हासिल कर रहे हैं तो आपका भी काम बनता है कि आप आगे जो दूसरे लोग हैं जिनको नई नॉलेज है वो बर्ड्स पालते हैं तो उनको आप भेजेंगे ताकि वो कभी फ्रॉड में स्कैम उनके साथ ना हो सके। तो बाकी वीडियो को एंड करते हैं आज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।